ओके दोस्तों, तो आज की इस न्यू वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास पोको M7 Pro 5G स्मार्टफोन है और उसमें मैसेजेस का नोटिफिकेशन नहीं आता है तो इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें। तो सबसे पहले सेटिंग ऐप ओपन करिए, फिर स्क्रॉल करके नीचे आइए, ऐप्स करके एक ऑप्शन मिलेगा तो इस पर क्लिक करिए। ऊपर में ऐप मैनेजमेंट में भी आपके फ़ोन में मैनेज ऐप लिस्ट के नाम से आ सकता है तो इस पर क्लिक करिए। फिर स्क्रॉल करके नीचे आइए और मैसेज एप्लीकेशन को ढूंढकर उस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। मिडल में फोर्स स्टॉप का ऑप्शन दिया गया है तो इस पर क्लिक करिए। फिर फोर्स स्टॉप पर क्लिक करिए और स्टोरेज यूसेज पर क्लिक करने के बाद क्लियर कैच पर क्लिक करिए और क्लियर डाटा पर क्लिक करने के बाद डिलीट वाले ऑप्शन पर क्लिक करिए। फिर बैक आइए और परमिशंस वाले ऑप्शन पर क्लिक करिए। और दोस्तों, यहाँ पे जितने भी सारे परमिशंस मांगे जा रही हैं एक एक करके सभी को अलाउ करिए। फिर बैक आइए और मैनेज नोटिफिकेशंस पे क्लिक करिए और अलाउ नोटिफिकेशंस अगर ऑफ हो रखा है तो इसे जो है वो ऑन करिए। फिर चेक बॉक्स को टिक करिए। ये सारे सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद फ़ोन के पावर बटन को टैप करके होल्ड करिए, रीस्टार्ट और पावर ऑफ का ऑप्शन आएगा तो फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन करिए। जब फ़ोन ऑन हो जाएगा उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है वो मैसेजेस की नोटिफिकेशन आने लगेगी।